दर्द हो रहा है बहुत। कैसे हुआ है? गैस हो गई थी। अभी कितने दिन से दर्द है? ये 24 घंटे से है। 24 घंटे से बहुत सांगड़ में रहते हैं? हाँ सागर में। अभी क्या हो रहा है? दर्द हो रहा है बहुत। कितना दर्द हो रहा है? 50 से पार हो रहा ये दुनिया हजारों साल से कायम है। दौरे हाजिर का ये तरक्की याफ्ता इंसान रीको कमर तक रसाई का दावेदार, मगर तारीख शायद है दौरे माजी का इंसान से त्यामा में कभी बतवाना। आखिर क्या थे वो राज, जानिए वकार दवाखाना। अस्सलाम वालेकुम। है। जी जनाब, क्या हो रहा है अभी? कान में दर्द है यहाँ से। अच्छा अच्छा ज़्यादा है। अच्छा कमर में भी दर्द है। अच्छा अच्छा अच्छा, क्या सूरत हाल है? तकलीफ बहुत है, न सो सकता हूँ, मैं खड़ा हो सकता हूँ, मैं बैठ सकता हूँ, मैं चल सकता हूँ। अभी मुझे यूँ बताएं कि आपको तकलीफ़ हुई है पिछले बुध जुमरात को दोबारा शदीद ना? हाँ शरीर तकलीफ है सर। पिछली बुध जुमरात को जो आपको तकलीफ़ हुई है हाँ वो अचानक हुई थी या क्या नाम है, बीच में थोड़ी थोड़ी रह रही थी और फिर बढ़ गई है? बीच में रह रही थी, थोड़ी थोड़ी तकलीफ़ बढ़ रही थी हाँ फिर बढ़ रही थी, फिर बढ़ रही थी और उसके बाद ज़्यादा हो गई। यानी कि आज फ़र्ज़ कर लें कि अगर आज 24 तारीख है तो ये आप कह लें अल्लाह आपका भला करे 24 नवंबर 2022 है ना, तो यानी आपको 16-17 नवंबर 2022 को ये तकलीफ़ हुई है शदीद ना, आज से एक हफ़्ता पहले की यही तारीख पर। आज जमेरात है ना, अगली जमेरात को तकलीफ हुई। सही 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 सही। हफ्ते को आपका हमने इलाज शुरू किया, डबल सेशन किए जी सर। और पहले मेरे स्टाफ ने जो है आपकी थेरेपी की, कुछ दवाएं वगैरह लगाई और स्कार्स मसल जो है उसको बेहतर किया और जो मसल होते हैं उनको वल्नरेबल किया। तो कल मेरा आपको पहला एक मैंने नीम सा एक हल्का सा सेशन दिया था। ठहरिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर पर क्लिक करके व्हाट्सएप पर अपने हल्का अहबाब को सेंड करें। वीडियो से मुतालिक कोई भी सवाल कमेंट बॉक्स में तहरीर करें। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारा चैनल वकार दवाखाना सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करते हुए ऑल सेलेक्ट करें। कल से पहले आपका 2 दिन से पेशाब नहीं आ रहा था, पखाना बंद हो गया था, पेशाब पखाना मोशन थे, खाली पेशाब बंद हो गया, यूरिन बंद हो गया था, पूरे दिन में आया ही नहीं, 2 दिन पेशाब नहीं आया, छोटा 2 रात नहीं आया, 2 दिन 2 रात पेशाब नहीं आया। कल जब मैंने आपको पहला सेशन दिया, वो मेरा एक मसाज आयुर्वेदिक सेशन जो है हमारा ख़ानदानी, तो उसके बाद आप घर गए तो क्या होल क्या कंडीशन रही उसके बाद? यहाँ पे मैं गया तो गाड़ी में जब आ जाता हूँ या वापस जाता हूँ तो क्या जाता हूँ। कल जब आपने जो थेरापी की ना तो मैं गाड़ी में बैठ के घर गया था। अच्छा, यानी कि बैठने के काबिल तौर से आप वक्ती तौर पे हो गए थे, ठीक है। उसके बाद दर्द बहुत कम हो गया था कल, जैसे आपने थेरेपी की थी ना, यानी यहाँ से गालबन 2:30-3 बजे गए थे दोपहर में, तो कितनी देर तक दर्द कम रहा? मगरिब तक ना दर्द मगरिब तक था ही नहीं। फिर टेम्परेचर चेंज हुआ, मौसम का, रात को ठंड भी हो गई थी। अच्छा, तो फिर दर्द बढ़ गया, यहाँ से लेके पाँव तक अभी तक। सही है। यहाँ जो आपने रिश्तेदारों के यहाँ रिहाइश की है तो चारपाई पे सो रहे हैं, बेड पे? नहीं, नीचे फर्श पे, नीचे रुई का तलिया बिछा है? हाँ, कालीन बिछी हुई, कालीन बिछी, बस ठीक है, चूँकि ना ढीला बेड नहीं होना चाहिए। अच्छा, तो फोम में सो जा, मैंने फोम में नहीं सोना। नहीं, फोम में नहीं सोना है। अच्छा, तो मगरिब के बाद फिर क्या हुआ, दर्द शुरू हो गया आहिस्ता आहिस्ता? अच्छा, और रात मुश्किल गुजरी? फिर बहुत मुश्किल। फिर यूरिन और पखाना आया? फिर हाँ, सुबह आया, सुबह आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। अगर इनको आज पेशाब ना आता तो फिर हम कैथेटर लगाते, यूरिन बैग वक्ती तौर पे हमें लगाना पड़ता, क्योंकि फिर स्ट्रेस आ जाता है और पेट में अगर भारीपन आ जाए तो फिर एक्यूट रीनल फेलियर के भी खदशात होते हैं, बड़े मसले मसाइल होते हैं। तो उस हिसाब से जो है मैंने फिर इनको कल सजेस्ट किया था कि अगर रात तक मेरे सेशन के बाद यूरिन पास नहीं होता है तो फिर आपने कैथेटर जो है पास करवाना है, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुबह बिल्कुल यूरिन भी आ गया, खुल के आया यूरिन, और स्टूल प्रॉपर आया, पूरी खलासी हो गई, पेट हल्का फुल्का हो गया। और उस तरह जो कल आप ऊंची ऊंची आवाज़ में रो भी रहे थे और वो पेन हो रहा था आपको, इतना ज़्यादा आहो पका थी आपकी, आज उसमें कमी है, ठीक है। आज आपके साथ मसला ये है कि आप एक पोजीशन में नॉर्मल हैं, बेचैनी नहीं है, लेकिन अभी आप सीधा नहीं लेट सकते। अच्छा, सीधा लेट के दिखाएं कैसा हो रहा है, क्या फील कर रहे हैं? बिस्मिल्लाह, थोड़ा सा टांग सीधी करें। हो रहा है दर्द? हाँ। अच्छा, कहाँ दर्द हो रहा है? यहाँ से लेकर पूरी टांग में, इस टांग में, यहाँ से लेके पूरी टांग में हो रहा है। पेन हो रहा है? जी हाँ। अच्छा, इस टांग में हो रहा है पेन? इस टांग में।
सुन हो गया पाँव? पाँव का सुन हो गया, भारी हो गया ऐसा। ठीक है, अभी क्या हो रहा है? कितना दर्द हो रहा है? 50 से पार। यानी कि 1 मिनट भी आप नहीं लेट पा रहे, ठीक है? अच्छा बस 2 मिनट, 1 सेकंड दे दीजिएगा, मैं बस थोड़ा सा पेल्विक देख लूँ। पाँव ढीला छोड़ें, मैं आपका सिर्फ पैर की नपाई कर रहा हूँ, बस थोड़ा सा रह गया, थोड़ा सा रह गया, ढीला छोड़ें बस। ठीक है, ये देख रहे हो डिफरेंस आ रहा है, इस तरफ आ डिफरेंस आ रहा है, ठीक है? ठीक है, चले कोई नहीं, करवट लेके उठ जाए। बिस्मिल्लाह, करवट लेने, थोड़ा सा करवट लेने, रिलैक्स कर लें, बस बस रिलैक्स हो जाए। अच्छा टांग कमज़ोर भी हो रही है, ये देखें यहाँ हाथ लगाएं, देखें कितना गड़ा आ रहा है। जी जी बहुत कमजोर हो गई। ये गोश्त जो है ना सूख रहा है। और ये ना सुन भी हो रहा है, ऐसा सुन भी हो रहा है। अल्लाह खैर करे। बेटा आपने घर पे ना इस चीज़ पे बड़ी नज़र रखनी है अपने बाबा के ना, ठीक है? ये जगह जो है ना, इसमें जो अभी काम करूँगा यहाँ पे फूलापन आना चाहिए बाद में, यानी गोश्त बने, समझ गए? गोश्त काफ़ी यहाँ पे ना श्रिंक हो रहा है, सूख रहा है, ये कैटाबॉलिक चेंजेस आ रही हैं, फिर डिस्ट्रॉफिस की तरफ मुतबदल होता है। आपने मुझे ना ये चीज़ों पे आपने यहाँ पे मैं निशानदेही कर रहा हूँ, इस पे आपने फोकस करना है, ठीक है? और अब की बार सुस्ती नहीं करनी है। नहीं इंशाल्लाह। 5 साल पहले कितना अल्लाह ने करम किया था, फिर इलाज छोड़ दिया, और बीच में मैंने इनसे पिछले साल भी कहा था कि बीच में हर 3-4 महीने में 1 आध दिन के लिए बंदा टाइम निकाल के ना, मैं मानता हूँ आप लोग बहुत दूर रहते हैं, और इंशाल्लाह अल्लाह पाक की करम से मैं पूरी उम्मीद हूँ, मेरे अज़ाइम बुलंद हैं कि मैं पाकिस्तान के डिफरेंट शहरों में या तो अपने शागिर्द बिठाऊँ और स्टूडेंट्स बिठाऊँ जो DPTs हों, क्वालिफाइड लोग हों, उनको हमने आगे डोनेट करना है, जो इंटर्नीज़ हैं। लेकिन जब तक ये सफ़र बड़ा तवील है तो आप लोग कोशिश करें, एक तो ट्रेन पे आना जाना किया करें, बस सही नहीं है, ठीक है? बर्थ करा के लिटा के, ठीक है? और ट्रेन की सीट तो फिर बस से भी नाकिस है, लेकिन जो बर्थ है ना, बर्थ के ऊपर लिटा के, यानी सो के आए, वापसी में भी सो के जाना है, ठीक है? लेट के जाना है, तो इंशाल्लाह यहाँ गोश्त आना चाहिए, ठीक है? ये फिर से भर जाएगा, ये जगह बहुत श्रिंक हो गई है इनकी, ये खाली हो रही है, इंशाल्लाह यहाँ गोश्त बनना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? हो गया, दर्द कम हो गया, सुकून आ गया थोड़ा? नहीं मैं बताऊँ, अभी जो खिंचाव हो रहा था काम शुरू करें, रिलैक्सेशन हो गई, बस अभी काम शुरू करते हैं। तो शर्ट उतार दें, वहाँ लटका दें, हाँ मसाज से स्टार्ट करेंगे, फिर गार्ड सेशन दूंगा, फिर आगे फर्दर हम मूव करेंगे, ठीक है? अच्छा कितनी देर आप बैठ सकते हैं स्टूल पे? 2 मिनट मुश्किल, 1 मिनट, 5 मिनट तो दें ना, मुझे थोड़ा सा काम करना, ठीक है? स्टूल उतार के रेडी हो जाए, फिर हम इधर उठा देंगे, ठीक है? चलिए शर्ट उतारें, बिस्मिल्लाह। हियाटल हर्निया के भी सिम्टम्स हैं, और ये पूरा एक बेसिकली आप चेसिस देखें, ये बिल्कुल जो फाउंडेशन आप देखें ज़रा यहाँ से, तो ये इनकी अलाइनमेंट कितनी डिस्टर्ब है, नाइन बिल्कुल यूँ घूम रही है, जिसकी वजह से इंटरनली भी जो है इश्यूज़ आ रहे हैं। किडनी पे स्ट्रेस है, लेकिन पेट कल से बहुत नरम है, कल बहुत हार्ड था, तो ये हार्ड होना अच्छी बात नहीं है। बस मुझे आप थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, मैं मसाज के ज़रिए कुछ पहले थोड़े से चीज़ें क्लियर करूँगा, और फिर इंशाल्लाह हम फर्दर करेंगे। एहतियातन आज पेम्पर थोड़ा सा लगाया गया है, ये बेहतर है। ये क्या खुजाया था या सिकाई की थी? कमर पे पीछे निशान आ रहा है। हाँ वो पहले जब की थी ना। अच्छा यहाँ आने से पहले? पहले एक हफ्ता पहले। अच्छा तो उसमें जल गया था? हाँ। इस्त्री से की थी? नहीं वो नमक थी ना, वो गरम करके, तो ज़्यादा तेज़ हो गया था? नहीं तेल इतना नहीं था। कपड़ा दे दिया तो कपड़ा हट गया। ख्याल करना होता है, 2nd डिग्री बर्न भी हो जाता है बाज़ का, ठीक है? और डायरेक्ट इस्त्री का जो सिकाई है नाजरीन, मैं सख्त मना करता हूँ। एक पेशेंट मेरे पास आया, वो घर पे ना सिकाई कर रहे थे इस्त्री से, तो उससे जो है उनका बाकायदा वहाँ पे स्किन जल गई थी, वो कपड़े से हट गई थी। तो सबसे बेहतरीन है रेत और नमक की सिकाई, सबसे बेस्ट है। BP हाई है तो नमक यूज़ नहीं करें, बाकी रेत जो है सबसे बेस्ट है। जो प्लस्तर की रेत होती है, प्लास्टर वाली, उसको कढ़ाई में गर्म करें और उसकी एक पोटली तैयार करें कपड़े में बांध कर, और उसको हल्का हल्का टच करके जितना बर्दाश्त हो। और रीढ़ की हड्डी के अलावा आपने सिकाई नहीं करनी, कूलों पे, कमर में, टांगों में, कहीं भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। सिर्फ बैक बोन पे, नाफ के पीछे, अगर टांगों का हिस्सा है तो नाफ की बैक साइड का जो एरिया है वहाँ पे सिकाई किया करें।
बाजू मुतासिर हैं तो सर्वाइकल रीजन पे जो है सिकाई किया करें. दिस इज़ द बेस्ट वे टू हील एज सून एज पॉसिबल. अच्छा जी, बिस्मिल्लाह. आप हेल्प करवाएं, आप ये पकड़िएगा, बल्कि चले यहाँ रखा बस. ठीक है, इट्स ओके यहाँ रख दिया. ठीक है. अच्छा, अब मैं अपनी जो हमारी एक बहुत ही ओल्ड ट्रेडिशनल हमारी ख़ानदानी एक टेक्निक है, इसके ज़रिए जो है मैं कुछ थोड़ी सी स्टिमुलेशंस करूँगा. आज माशाल्लाह आपकी ये कमर जो है ना, कल बहुत ज़्यादा बाहर आई हुई थी. आज आपकी कमर में भी थोड़ा सा दम आया हुआ है कल की थेरेपी के निस्बत ना. अल्हम्दुलिल्लाह. आप क्या कहते हैं? बहुत फर्क आया है कल से. अल्हम्दुलिल्लाह. कल बस मैंने सिर्फ हार्डली 10 मिनट का मेरा सेशन था ना. कल मेरा इनका सेशन ड्यू नहीं था, लेकिन मैं जब कहीं जाने लगा ऑफ करके तो सडन बहुत ज़्यादा मेरे दिल में एक कैफियत आई और मैंने फिर कहा कि चूँकि स्टूल यूरिन का इशू था तो दैट्स वाई जो था वो मैंने रीशेड्यूल किया और उसको फिर इनको थोड़ा सा ये सेशन दिया, ताकि एक अज़म था कि मुझे उम्मीद थी इंशाल्लाह कि सुबह तक जो है इनकी ये अखराज हो जाएगा और इससे ये है कि काफ़ी हद तक बेहतरी आ जाएगी. तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जैसी नीयत थी और परवरदिगार ने करम फरमाया. तो आज सुबह यूरिन और स्टूल आया है अल्हम्दुलिल्लाह. ये बहुत अच्छी बात है. बिल्कुल रिलैक्स करें, बिल्कुल रिलैक्स. सांस लेते रहें, बिल्कुल रिलैक्स. गहरे सांस लेते रहें. टांग भारी तो नहीं हुई अभी तक? अभी हो गई? बस थोड़ा सा बर्दाश्त करें. ठीक है, थोड़ा सा रिलैक्स कर लें. चूँकि जब तक मैं इसको वल्नरेबल नहीं बनाऊंगा ना, ये राइट साइड का पूरा मसल पुल हुआ हुआ ये. ठीक है. बॉडी लूज, जस्ट रिलैक्स. सांस लेते रहें. जितने गहरे सांस लेते रहेंगे ना उतना फ़ायदा होगा. नेमत साहब अभी काम वाम कर रहे हैं वहाँ पे? वैसे आप क्या कर रहे थे पिछले दिनों जब आप ठीक थे? नहीं, जॉब थी, तकलीफ वजह से रिटायर हो गए. आजकल रिटायरमेंट लाइफ है. अच्छा अच्छा. तो जॉब गवर्नमेंट की थी? हाँ जी, हाँ. एजुकेशन डिपार्टमेंट थी. ठीक है, गुड हो गया. अच्छा, एजुकेशन डिपार्टमेंट में एक बहुत बड़ी मैंने एक जो मसला देखा है वो ये है कि टीचर्स को जो सिंध गवर्नमेंट जो है या जितने भी पाकिस्तान में हमारे एजुकेशन डिपार्टमेंट्स उसमें वो जो कुर्सी देते हैं ना लकड़ी की, वो लकड़ी वाली कुर्सी थी आपकी, वो बड़ी अनईजी है. तो उसमें अगर आप लोगों की भी ऐसी जॉब है तो कोशिश करें कि बैक केयर रखें. पीछे मास्टर का बैक केयर मिलता है तो, या किसी का भी इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है गागा ट्रेडर्स के बैक केयर जो है हम मुतारिफ़ करवाएंगे. वो बहुत ही ज़्यादा मेडिकेटेड और चूँकि मैं यहाँ पे किसी ब्रांड को इंडोर्स नहीं करना चाहूँगा तो अनकरीब जो है हम लोग जो उसकी अनाउंसमेंट्स करेंगे तो वो आपके एज़ पर पॉस्चर जो है ना, आपकी बॉडी की जो फिज़ीक है, जो आपकी लेंथ एंड विड्थ होती है उसके हिसाब से डिज़ाइन किया जाएगा. तो कस्टमाइज़ किस्म की जो बैक केयर्स हैं तो वो बैक केयर आप ज़रूर रखें. अब उसमें क्या होता है, अब इनकी कमर देखें आप, बिल्कुल ना स्ट्रेट, ये अंदर की तरफ, ये जो आपका लंबर रीजन है ना, ये सारा कमर का ये गोलाई अंदर की तरफ होनी चाहिए. इनकी तो एक तो होता है सीधा स्ट्रेटनिंग, ये उसके अलावा वो है रिवर्स इफेक्ट आ रहा है बिल्कुल बाहर की तरफ. ये आप देखें ना, कमानी बनी हुई है, केफसिस इस टाइप का ना. तो ये मतलब कुबसम, आप समझ रहे, कुबड़ा जैसे कुबसा होता है, ये ऐसा बन रहा है. तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि बैठने के मामला जो है ना ये बहुत हमारे लिए मैटर करते हैं. तो इंशाल्लाह हम इस चीज़ को भी मैनेज करेंगे. ठीक है ना. फ़िलहाल तो इनका ये कंप्रेशन रिलीज़ हो जाए, फिर इंशाल्लाह हम इनकी ये आर्च सही करनी है. ठीक है. तो अभी फिर कोई मसरूफियत नहीं है फ़िलहाल वहाँ पे? अच्छा, अब आप लोगों के क्या प्लान्स हैं? यहाँ फॉलोअप तक रुकना है या मैं तो कहता हूँ एक बार चले जाएँ वापस, मामला देखें, क्योंकि आप 2 हफ्ते के बाद ही मैं देखूँगा नेक्स्ट. अच्छा. हाँ, कल तक आप देख लें, कल तक यहाँ ठहरें, फिर मुझसे फ़ोन पर रब्ता कीजिएगा, फिर चले जाइएगा और फिर तकरीबन 2-3 हफ्ते के बाद ना फिर मैं फर्दर स्टेप करूँगा. अभी इनको वो कल और परसों बहुत ज़्यादा फ़र्क आएगा इंशाल्लाह. फ्लूइड नीचे आएगा ना तो हीलिंग की तरफ जाए. अब इनको रेस्ट चाहिए थोड़ा. ठीक है ना. 2-4 दिन के बाद काफ़ी बेहतरी आ जाएगी. बाकी यूरिन और स्टूल का बारहा कह रहा हूँ ख्याल रखना है. अगर यूरिन ज़्यादा रुकता है मुझसे फौरी मुझे बताना है. मेरा पर्सनल नंबर दे रहा हूँ, फ़खर को बताएं. अगर मेरा नंबर अटेंड नहीं होता तो इन केस ऑफ इमरजेंसी ये मुझसे डायरेक्ट रब्ता कर लेते हैं, फिर मैं आपको रिस्पॉन्ड कर दिया करूँगा. ठीक है. बस थोड़ा बर्दाश्त कर दो, रिलैक्स. हाथ तक हिट कर दो ना. हाँ सही है. जिसम ढीलो कर दो, सफा ढीलो चले, सफा ढीलो, सफा ढीलो. रिलैक्स, जस्ट रिलैक्स. ठीक है. ये जो साइड श्रिंक हो रही है ना, इस पे बहुत नज़र रखनी है आपने घर पे. ठीक है.
या बर्न वापस सही होना चाहिए बजाय सूखने के। ठीक है, ठीक है। अब ये पेल्विक ड्रॉप है जो कि बिल्कुल ऊपर लॉक है और इस पे ये देखिए घुटने में नहीं, बस खत्म। यहाँ से बड़ा वाज़ेह फर्क आ रहा है। इसकी रोटेशन सही है, पेट दरमियान में करें, जिसम ढीला छोड़ दें, रिलैक्स, जिसम ढीला छोड़, साफ समझ लो। स्कोलियोसिस भी है माइल्ड, पोस्चर सही नहीं है। चल अब उठ के बैठ जाइए, मेरी तरफ मुंह करके थोड़ा सा बस 2-3 दिन बेड रेस्ट करेंगे ना, काफी बेहतरी आएगी। ठीक है, अभी मैं थोड़ा सा पूरा एक्सेस नहीं है, लिमिटेड थोड़ा सा चल रहा हूँ। बहुत सी चीजें जो है ना अभी प्रॉपर हमें मिल नहीं पा रही। रिलैक्स, थोड़ा सा ढीला छोड़ दें बाजू को ना, बाजू बिल्कुल नीचे गिरा दें, कंधे से गिरा दें। रिलैक्स, कुछ नहीं होता है, ढीला छोड़ें, मजा आएगा। गुड, ढीला छोड़ें, गुड, रिलैक्स, ढीला छोड़ दो, गुड, बिल्कुल नीचे गिराते हैं, बाजू नीचे ढीला छोड़ दें, कंधे से ढीला छोड़ दें। गुड, तो आप प्रोफेसर थे? गुड, दबाएं कस के। आप उसमें थे, पीछे ब्यूरोक्रेसी में थे, हाथ दबाइए जोर से, कस के दबा दें, तोड़ दें मेरा हाथ। गुड गुड गुड, थोड़ा मुझे भी सुकून मिले। ये वाला हाथ में कस के, बेहतरीन। अच्छा, अब आपने दोनों हाथ सर के पीछे रखें, माशा दें ना, थोड़ी सी चाल में वाज़े रिलैक्सेशन आएगी। अल्हम्दुलिल्लाह, बॉडी लूज, जस्ट रिलैक्स। हाँ, बस ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा शोल्डर देख लेते हैं, रिलैक्स, बिल्कुल गिरा दें, बाजू बिल्कुल ढीला छोड़ दें, बाजू को इंगेज नहीं करें, छोड़ दें, इसको ढीला छोड़ दें। अच्छा, वो बताएं, वो जो सामने स्टूल के ऊपर क्या लफ्ज़ लिखा हुआ है, नजर आ रहा है? स्टूल के वो कोने में देखें क्या लिखा हुआ है, नहीं आया? वो कॉर्नर पे देखें, स्टूल के कॉर्नर पे एक वर्ड लिखा हुआ है, नजर भी कैश में नहीं। चल, हमारा काम हो गया है, गिलास चले, अल्लाह शिफा दे। और अब चलें, जरा वॉक करें। कुछ आसानी हुई है चलने में? अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, ठीक है, फिर मिलते हैं इंशाल्लाह, अल्लाह से।